بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے دوستو آج کی ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں عمان کے 11 صوبوں کے اور اس کے بعد میں عمان کے 47 شہروں کے ٹوٹل آج تک کے کرونا کے کیس کتنے ریکارڈ ہوئے ہیں کتنے صحت یاب ہوئے ہیں اور کتنوں کی وفات ہوئی ہے سب سے پہلے آپ کو آج کی ڈیٹ بتاتے چلوں آج ہے 28 مئی سن 2020 اور دن ہے جمعرات کا تو دوستو سب سے پہلے مسقط کی بات کرتے ہیں تو مسقط میں آج تک ٹوٹل جو ہو چکے ہیں 451 آج نیو کنفرم کیس نکلے ہیں اور اس طرح سے آج تک ہو چکے ہیں 6758 کنفرم کیس اور اس کے بعد میں مسقط میں جتنے بھی شہر ہیں سب سے پہلے میں بات کر رہا ہوں الامارات کی آج تک الامارات میں 246 کنفرم کیس ہیں 227 مریض ہیں اور 1 ڈیتھ ہے اور 18 افراد مکمل طور پر صحتیاب ہیں اس کے بعد میں بوشہر کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 1385 کنفرم کیس ہیں 1172 مریض ہیں اور 3 ڈیتھ ہے اور 210 مکمل طور پر ریکور ہیں صحتیاب ہیں اس کے بعد میں مترا کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 3448 کنفرم کیس ہیں 2683 مریض ہیں 20 ڈیتھ ہے اور 745 ریکوریز ہیں اس کے بعد میں مسقط کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 60 کنفرم کیس ہیں 51 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 9 ریکوریز ہیں قریات کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 22 کنفرم کیس ہیں 15 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 7 ریکوریز ہیں السیب کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 1597 کنفرم کیس ہیں 1425 مریض ہیں 7 ڈیتھ ہے اور 165 مکمل طور پر ریکور ہیں صحتیاب ہیں اس کے بعد میں دوستو ساؤتھ باترا میں آج ٹوٹل 73 نیو کنفرم کیس نکلے ہیں اور اس طرح سے آج تک ساؤتھ باترا میں ہو چکے ہیں 644 کنفرم کیس اور ساؤتھ باترا کے شہروں میں آج سب سے پہلے میں شہر شامل کر رہا ہوں برکہ برکہ میں آج تک کنفرم کیس جو ہیں وہ ہیں 337 اور 193 مریض ہیں 4 ڈیتھ ہے 140 اس کے بعد میں المسنہ میں 130 کنفرم کیس ہیں 85 مریض ہے 0 ڈیتھ ہے اور 45 ریکوریز ہے العوابی میں آج تک ٹوٹل 46 کنفرم کیس ہیں 1 مریض ہے 1 ڈیتھ ہے اور 44 ریکور ہے اس کے بعد میں ارستا کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 82 کنفرم کیس ہیں 44 مریض ہیں 1 ڈیتھ ہے 37 ریکوریز ہے نخل میں آج تک ٹوٹل 36 کنفرم کیس ہیں 15 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 21 ریکوریز ہے وادی الماول میں آج تک ٹوٹل 13 کنفرم کیس ہیں 3 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 10 ریکوریز ہے اور دوستو اس کے بعد میں نورتھ باترا میں آج 51 نیو کنفرم کیس نکلے ہیں اور اس طرح سے آج تک ٹوٹل ہو چکے ہیں 605 کنفرم کیس اور نورتھ باترا میں سہم میں آج تک ٹوٹل 96 کنفرم کیس ہیں 76 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 20 ریکوریز ہے اس ویک کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 155 کنفرم کیس ہیں 112 مریض ہیں 1 ڈیتھ ہے اور 42 ریکوریز ہے لیوا کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 65 کنفرم کیس ہیں 54 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 11 ریکوریز ہے سوہار کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 187 کنفرم کیس ہیں 151 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 36 ریکوریز ہے شناس کی بات کریں تو آج تک ٹوٹل 73 کنفرم کیس ہیں 30 مریض ہیں 0 ڈیتھ ہے اور 43 ریکوریز ہے دو سال خبورہ میں آج تک 29 کنفرم کیس ہیں 13 مریض ہیں اور 0 ڈیتھ ہے اور 16 ریکوریز ہیں
और दोस्तों अल दाखलिया में आज 39 न्यू कन्फर्म केस निकले हैं और इसके साथ ही आज 393 कन्फर्म केस हो चुके हैं अल दाखलिया में। अल दाखलिया के शहर अल हमरा में आज तक टोटल 6 कन्फर्म केस हैं, 2 मरीज हैं, 0 डेथ है और 4 रिकवरीज है। दोस्तों पीतपीत में आज तक 66 कन्फर्म केस हैं, 38 मरीज हैं, 0 डेथ है और 28 मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हैं। बहला में आज तक टोटल 34 कन्फर्म केस हैं, 11 मरीज हैं, 0 डेथ है और 23 मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हैं। इसकी में आज तक टोटल 37 कन्फर्म केस हैं, 22 मरीज हैं, 0 डेथ है और 15 मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हैं। मन्नाह की में आज तक टोटल 3 कन्फर्म केस हैं, 0 मरीज हैं, 0 डेथ है और 3 रिकवरीज हैं। अदम में आज तक टोटल 56 कन्फर्म केस हैं, 1 मरीज है, 0 डेथ है और 55 माशाल्लाह से रिकवर हैं। स्माइल में आज तक टोटल 110 कन्फर्म केस हैं, 59 मरीज हैं, 0 डेथ है और 51 रिकवर हैं। निजवा में आज तक टोटल 81 कन्फर्म केस हैं, 17 मरीज हैं, 0 डेथ है और 64 रिकवर हैं। और दोस्तों इसके बाद में अल दैरा में आज 7 कन्फर्म न्यू केस निकले हैं और इस तरह से आज अल दैरा में हो चुके हैं 128 कन्फर्म केस। और अल दैरा के शहर यंकल में आज तक टोटल कन्फर्म केस जो हुए हैं वो हुए हैं 6 और इसके बाद में 4 मरीज हैं, 0 डेथ है और 2 रिकवर हैं। डंक में आज तक टोटल 17 कन्फर्म केस हैं, 5 मरीज हैं, 0 डेथ है और 12 रिकवर हैं। इबरी में आज तक टोटल 105 कन्फर्म केस हैं, 67 मरीज हैं, 0 डेथ है और 38 रिकवर हैं। अरसो अल बरेमी में आज 6 न्यू कन्फर्म केस निकले हैं और इसके साथ ही आज अल बरेमी में हो चुके हैं 93 कन्फर्म केस। और अल बरेमी के शहर अल बरेमी में आज तक टोटल हो चुके हैं 93 कन्फर्म केस, 4 रिकवर हैं। साउथ अशरकिया में दोस्तों आज 5 न्यू कन्फर्म केस निकले हैं और इसके साथ ही साउथ अशरकिया में हो चुके हैं 256 कन्फर्म केस। और साउथ अशरकिया के शहर जलान बनी बू हसन में आज तक टोटल 4 कन्फर्म केस हैं, 3 मरीज हैं, 0 डेथ है और 1 रिकवरीज है। जलान बनी पू अली में आज तक टोटल 155 कन्फर्म केस हैं, 24 मरीज है, 0 डेथ है और 131 मुकम्मल तौर पर रिकवर हैं। अल कामल वल वाफी में आज तक टोटल 32 कन्फर्म केस हैं, 18 मरीज हैं, 0 डेथ है और 14 मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हैं। सूर में आज तक टोटल 64 कन्फर्म केस हैं, 28 मरीज हैं, 0 डेथ है और 35 रिकवर हैं। मसीरा में आज तक टोटल 1 ही कन्फर्म केस है, 1 ही मरीज है, 0 डेथ है और 0 रिकवरी है। नौतरा शिरकिया में आज टोटल 4 न्यू कन्फर्म केस निकला है और इसके साथ ही आज टोटल हो चुके हैं 80 कन्फर्म केस। और नौतर शिरकिया के शहर वादी बनी खालद में आज तक टोटल 3 कन्फर्म केस हैं, 3 मरीज हैं, 0 डेथ है और 0 रिकवरीज है। बदिया में आज तक टोटल 8 कन्फर्म केस हैं, 4 मरीज हैं, 0 डेथ है और 4 रिकवर हैं। अलकाबिन में आज तक टोटल 5 कन्फर्म केस हैं, 1 मरीज है, 0 डेथ है और 4 रिकवरीज है। अलमुदेबी में आज तक टोटल 37 कन्फर्म केस हैं, 19 मरीज हैं, 0 डेथ है और 18 मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हैं। दमावल तैयान में आज तक टोटल 11 कन्फर्म केस हैं, 11 मरीज हैं, 0 डेथ है और 0 रिकवरीज है। इब्रा में आज तक टोटल 16 कन्फर्म केस हैं, 8 मरीज हैं, 0 डेथ है, 8 रिकवरीज है। सलाला में आज तक टोटल 27 कन्फर्म केस हैं, 8 मरीज हैं, 1 डेथ है और 18 मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हैं। मसंदम में भी आज कोई न्यू केस नहीं निकला। मसंदम के शहर बुखा में आज तक टोटल 1 कन्फर्म केस हैं, 0 मरीज हैं, 0 डेथ है और 1 रिकवर हैं। दबा अल बैया में आज तक टोटल 1 कन्फर्म केस हैं, 0 मरीज हैं, 0 डेथ है और 1 रिकवर है। खसम में आज तक टोटल 6 कन्फर्म केस हैं, 2 मरीज हैं, 0 डेथ है, 4 रिकवरीज है।
अलवस्ता में आज कोई भी न्यू केस नहीं निकला, इस तरह से वहाँ पर मौजूद हैं 17 कन्फर्म केस और अलवस्ता के शहर अदुक्कम में आज तक टोटल 8 कन्फर्म केस हैं, 8 मरीज़ हैं, 0 डेथ है, 0 रिकवरीज है। हेमा में आज तक टोटल 9 कन्फर्म केस हैं, 9 मरीज़ हैं, 0 डेथ है और 0 रिकवरीज है। तो दोस्तों ये थे ओमान के 47 शहरों के कन्फर्म केस, उसके बाद में उनके जो रिकवर हो चुके हैं वो और जिनकी वफात हो चुकी है। अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल टेक विद उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आप ये वीडियो देख सकेंगे रोज़ाना शाम रात 8 बजे ओमान टाइम। तो ये थी आज की अपडेट, इंशाल्लाह मिलते हैं कल दूसरी अपडेट के साथ। तब तक आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।